अगर साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं है ना तो मज़ा नहीं आता। मैंने सोचा क्यों ना सस्ते वाला ट्राई किया जाए। क्या है ये वाकई में ये ब्लूटूथ स्पीकर बज रहा है या मेरे कान मतलब धोखा खा रहे हैं। जिस थंबनेल को देखकर आप यहाँ पर आए हो वो सारी जिज्ञासाएं आज शांत हो जाएंगी। वैसे मैं टेक्निकल वीडियोस बनाता नहीं हूँ, मेरा वीलॉग चैनल है, बट लेकिन मैंने सोचा आज क्यों ना बनाया जाए। उम्मीद करता हूँ आपने यहाँ आने से पहले बहुत सारे वीडियोस ज़रूर देखे होंगे और रिव्यूज़ भी पढ़े होंगे, और शायद आपको ये फ्लिपकार्ट का स्मार्ट बाय स्पीकर कहीं ना कहीं ज़रूर दिखा होगा और इसके अच्छे रिव्यूज़ दिखे होंगे, तभी आप यहाँ पे आए हैं। बहुत बढ़िया स्पीकर है, मतलब इसका जो हॉलो बेस है ना वो इतना शानदार है कि मैं आपको बता नहीं सकता। अच्छा, मैं ना घूमने का बहुत शौकीन हूँ। अगर मैं दोस्तों के साथ या अपने चाचू के साथ जाता हूँ कहीं घूमने तो वहाँ जाके ना मेरा मूवीज़ देखने को, गाना सुनने को बड़ा मन करता है। अब ईयरफोन लगाते तो ईयरफोन में ना एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है, ईयरफोन हम अकेले सुन सकते हैं, एक कान में लगा के एक कान में लगाते तो वो मज़ा नहीं आता। एक बार मैं ऐसे ही ना टैब में नन मूवी चला रहा था, बट लेकिन ना वो ईयरफोन के मल्टीप्लायर की वजह से साउंड डाइवर्ट होती है और थोड़ा वोल्टेज कम होने की वजह से शायद उसकी आवाज़ थोड़ी कम हो जाती है, तो उतना मज़ा नहीं आता। एक ईयरफोन में तेज़ आवाज़ आती है, एक ईयरफोन में बहुत कम आवाज़ आती है, तो वो मज़ा नहीं आता। मैंने सोचा क्यों ना एक ब्लूटूथ स्पीकर ख़रीदा जाए जिसकी आवाज़ बढ़िया हो, बट लेकिन डिसाइड करने के लिए तो मेरे तोते उड़ गए। वहाँ मैंने देखा कि स्पीकर JBL का है, वंडर बूम का है और ट्राइबिट का है, और एक ये फ्लिपकार्ट का भी मुझे दिखा। मैंने सोचा क्यों ना सस्ते वाला ट्राई किया जाए। फिर मैंने सोचा यार क्या डिसीजन सही रहेगा, क्या छोटा स्पीकर लेना बेहतर है। मतलब अगर मैं पैसे इन्वेस्ट कर रहा हूँ कि अगर 1000 रुपये डाल रहा हूँ और अगर मुझे 2000 में अच्छी चीज़ मिल रही है, क्यों ना मैं उसमें जाऊँ। फिर मैंने रिव्यू सर्च करना शुरू किया, बहुत सारे रिव्यूज़ देखे, नेट पे गया मैंने और वेबसाइट पोर्टल्स पे गया, लोगों से बातचीत करी कि कौन सा स्पीकर लेना बढ़िया है। मतलब मैं ये सोच रहा था जैसे अगर JBL की बात करें, JBL का कोई स्पीकर जो अच्छी साउंड प्रोड्यूस कर सके, मुझे लगता है वो कम से कम 10,000 से नीचे तो आता नहीं है। 10,000 इससे नीचे के हैं नहीं। मतलब आप उनकी तरफ देखते हो ना तो आप सोचोगे कि पुरानी सीरीज़ का क्या लें, नई सीरीज़ का लेते हैं। जैसे फ्लिप 3 है तो आप सोचोगे कि फ्लिप 4 लें, और फ्लिप 4 लेने जाएंगे तो थोड़ा बहुत वेरिएशन होगा तो फ्लिप 5 क्यों ना लें, और फ्लिप 5 लेने जाएंगे तो सोचेंगे यार थोड़ा सा और है तो थोड़ा सा और ले लेते हैं, चार्ज 3 ले लेते हैं, फिर सोचेंगे चार्ज 4 ले लेते हैं। तो ऐसे ऐसे बढ़ता तो चला जाता है। लेकिन फिर उनके रिव्यूज़ देखना शुरू करो आप तो लोग कहते हैं, कोई कहता है कि अच्छा है, कोई कहता है ख़राब है, समझ नहीं आता कि करें तो करें क्या। तो इसके बाद मैंने डिसाइड किया सबसे पहले ना एक सस्ते वाले स्पीकर से ट्राई करते हैं। मैंने सबसे पहले फ़्लिपकार्ट पे ऐसे ही जस्ट रैंडमली सर्च किया तो ये फ़्लिपकार्ट का स्पीकर खुल के आया सामने। ये सबसे सस्ता 16 वॉट का स्पीकर था। तो मैंने सोचा यार इसके रिव्यूज़ देखता हूँ। रिव्यूज़ देखे तो मुझे ना भरोसा सा नहीं हुआ, लोगों ने इतने अच्छे रिव्यूज़ डाले हुए थे कि बहुत बढ़िया है। मुझे लगा यार सस्ता स्पीकर ख़रीद रहे हैं, लोगों को एक्सपीरियंस नहीं होगा तो ये लोग बता तो सकेंगे नहीं कि ये अच्छा है कि ख़राब है, और जनरल सा डिफरेंस क्वालिटी कैसी होगी। मेरे को सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है साउंड क्वालिटी। अगर साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं है ना तो मज़ा नहीं आता। मतलब मैं इससे एक्सपेक्ट कर रहा था कि ब्लूटूथ स्पीकर होगा तो उसकी आवाज़ बहुत अच्छी होगी। तो मैंने जस्ट सर्च करना शुरू किया तो मुझे पता चला फ्लिपकार्ट पे बहुत सारे लोगों ने अच्छे अच्छे रिव्यूज़ दिए हुए हैं इसके। मैंने कहा यार एक बार क्यों ना ट्राई किया जाए। तो मैंने थोड़ा सा ऑफ़र का वेट ज़रूर किया। तो ये स्पीकर मुझे लगभग ऐसे कुछ 1500-1600 में मिल गया। लगभग ये 2000 का आता है या ऑफ़र के अंदर 1800 का आता है, पर दिवाली ऑफ़र में मुझे सस्ता मिल गया। मैंने इसे परचेज़ कर लिया। फर्स्ट एक्सपीरियंस मेरा ऐसा था कि क्या ये वाकई में ये ब्लूटूथ स्पीकर बज रहा है या मेरे कान मतलब धोखा खा रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा था कि कोई बूफर हो और बड़ा स्पीकर हो, उसकी आवाज़ मैंने धीरे करके बजा रखी है। तो उसके बाद मुझे इतना मज़ेदार लगा ये स्पीकर कि आजकल बूफर नहीं चलाता, इसी में गाने सुनता रहता हूँ। ईयरफोन भी कम लगाता हूँ क्योंकि इसका बेस बहुत अच्छा है। फिर मुझे लगा क्यों ना और स्पीकर भी ट्राई करते हैं। वंडर बूम ट्राई किया मैंने, किसी के पास वंडर बूम था, मैंने बजा के देखा, ठीक है, तो उसकी लाउडनेस अच्छी थी। अब फिर मुझे आया, मैंने कहा क्यों ना और भी ब्रांड ट्राई करते हैं। तो मैंने कंपेयर करने के लिए ट्राइबिट भी ले लिया। बट लेकिन आप बिलीव नहीं करोगे, ट्राइबिट जो कि इससे
2 गुने से भी ज़्यादा महंगा है। उसकी साउंड और इसकी साउंड में काफ़ी अंतर है, ये आपको सुनने के बाद पता चलेगा। और चीज़ें मैं बाद में बताऊंगा, फ़िलहाल इसकी आवाज़ सुनते हैं। ओके। इसकी साउंड क्वालिटी बहुत बेहतरीन है। इसके पैसिव रेडिएटर देखिए। इसकी साउंड क्वालिटी बहुत बेहतरीन है। फ्लिपकार्ट का स्पीकर और ये है ट्राइबिट का स्पीकर। इसमें एक ख़ास चीज़ है, इसमें जैसे JBL के स्पीकर होते हैं ना, दोनों जो स्पीकर्स हैं वो सामने की तरफ दिए हुए हैं, स्टीरियो है और दोनों स्पीकर सामने दिए हुए हैं। लेकिन इस ट्राइबिट के अंदर क्या चीज़ है, इसके अंदर स्पीकर साइड में दिए हुए हैं, एक इस साइड है और एक इस साइड है। दोनों स्पीकर साइड में होने की वजह से ना साउंड ना इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट होता है। मतलब आप देखिए, अगर ये इसमें से साउंड निकलेगा तो इस तरह से निकलेगा, ठीक है। और इसमें जो साउंड आता है वो एकदम स्ट्रेट आता है। मतलब लोग कहते हैं ये पार्टी स्पीकर है, ये ज़्यादा बेटर है, इसको बीच में रख दो, चारों तरफ लोग डांस कर सकते हैं। पर मैं कहता हूँ क्यों ना इसको ना कोने में रख दो, एक कोने में रख दो, वहाँ से जो साउंड आएगी वो कितनी बढ़िया होगी। मतलब मैं इसे अभी एक पार्टी में लेके गया था और इसे मैंने ना एक अलमारी के ऊपर रख दिया और मैंने बजाया। आप बिलीव नहीं करोगे, लोगों को ये समझ नहीं आ रहा था ये आवाज़ आ कहाँ से रही है। मतलब इतनी अच्छी आवाज़ थी इसकी कि बस मज़ा ही आ जा रहा था। गाना मैंने चलाया, बाला बाला गाना चलाया और जो अभी रिसेंटली गाने चल रहे हैं वो चलाए। मतलब इतना बढ़िया बेस और एक हॉलो बेस होता है ना, उस तरह का इफेक्ट दे रहा था।
और इसमें वो बात नहीं है, इसमें हॉलो बेस ही नहीं आ रहा। इसमें लिखा हुआ था कि ये बेस स्पीकर है और इसमें मोड भी दिया हुआ है एक्स बूम का कि इससे बेस बढ़ जाता है, बट लेकिन वो मज़ा नहीं आ रहा जो स्मार्ट बाय में आ रहा है। ये 16 वॉट का और ये 24 वॉट का एक बराबर है, मतलब इसमें और इसमें कोई डिफरेंस ही नहीं है दोनों की आवाज़, बल्कि इसकी मुझे ज़्यादा तेज़ लग रही थी। कभी कभी ऐसा लगता है कि ये ज़्यादा तेज़ है, कभी कभी लगता है ये ज़्यादा तेज़ है, बट लेकिन ना अल्टीमेटली मैंने इसको बहुत देर दोनों को कंपेयर करके देखा कि इसमें ऐसा क्या है, या सेटिंग चेंज करूँ या क्या करूँ जो इसकी साउंड अच्छी हो जाए, क्योंकि ये महंगा स्पीकर है बट लेकिन आवाज़ फिर भी इसी की अच्छी आ रही थी। और आपको पता ही लग गया होगा, शायद सुनने में ना पता चला हो, पर आप मेरा रिव्यू लें, ये स्पीकर लें, ये ज़्यादा बेहतर है। इसका आप ले सकते हैं, इसकी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है, आपको इसमें वोकल्स बहुत अच्छे मिलेंगे, लेकिन जो बेस इसमें मिलेगा ना, मतलब आप इसमें एक बार नन का ट्रेलर लगा के देखो, नन मूवी हॉरर मूवी है, उसका एक बार ट्रेलर इसमें चला के देखो, आपको ना मज़ा आ जाए, मेरा नाम बदल देना। और इसमें बेस ही नहीं आता, हॉलो बेस ही नहीं है, तो सराउंड साउंड नहीं आता, ठीक है। इसमें आपको एक ऐसा इफेक्ट दे देता है जैसे कि अगर आप कहीं एक होम थिएटर में एक साउंड ले रहे हो, साउंड का मज़ा ले रहे हो, उस तरह का इफेक्ट आता है इसके अंदर। मतलब आपने एक होम थिएटर की आवाज़ को थोड़ा सा स्लो कर दिया तो वो इफ़ेक्ट ये दे देता है। और इसको आप कहीं भी बजाओगे ना तो आपको कानों को बिलीव नहीं होगा कि ये आवाज़ इसमें से आ रही है, इतनी अच्छी आवाज़ है। और ये इतना सस्ता है, मुझे समझ नहीं आ रहा फ्लिपकार्ट अपने इसमें टेक्नोलॉजी कैसी लगा रहा है, कैसे बनवा रहा है ये स्पीकर्स, मुझे नहीं पता, लेकिन ये बहुत बढ़िया स्पीकर है। मैंने सुना है कि JBL और इसमें कंपेयर किया जाता है, JBL से ये अच्छा बताया जाता है और वंडर बूम से भी ये स्पीकर अच्छा बनाया जाता है। अच्छा है, लाउड भी है, थोड़ी आवाज़ भी तेज़ है, बट लेकिन ना इसकी ना धीरे ना तेज़ ये आवाज़ नहीं आती जो फ्लिपकार्ट के स्मार्ट बाय स्पीकर से आ रही है। तो अगर आपको अब डाउट्स क्लियर हो गए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो के नीचे लाइक ज़रूर दीजिएगा और अपना कमेंट ज़रूर छोड़िएगा, और प्लीज़ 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मैं कभी ऐसे टेक्निकल वीडियोस बनाऊं तो आप तक ज़रूर पहुंचे।